अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमारे पास आ जाई जिम्स 18 मॉडल। और ये थोड़ा मेजर एक्सीडेंट था तो कस्टमर बहुत परेशान था, लेकिन उसको हमने एतमाद में लिया। उसको बोला कि हमारे लिए इतना कोई मसला नहीं है, तो इंशाल्लाह इसको अच्छे से रिपेयर करेंगे। तो जो है इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे ये रिपेयर करके। तो जब रिपेयर हो जाएगा इंशाल्लाह फिर आपको इसका फ़ाइनल लुक भी जो है ना वो दिखाएंगे। क्योंकि काम को अच्छे से जितना अच्छे से करेंगे ना, क्योंकि हमारी कोशिश होती है काम को अच्छे से अच्छा करने की, तो इंशाल्लाह हम इसको एकदम नया बनाएंगे इंशाल्लाह।